अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय मिनी व्लॉग। दोस्तों ये देखें ज़रा, ये आज रात का टाइम है और सारों को लगी गई थी भूख, तो इनको मैंने चावल डाले हैं, पानी इनका भी रख दिया है और अब ये सो जाएंगे। कमरे में रखा हुआ है इनको, स्टोर रूम वाली साइड पे। इनको कोई टेंशन नहीं होती, पंखा चला देते हैं। गर्मी में अपने बिजर पे निद्दों को ना रखें, ठीक है दोस्तों। दोस्तों मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आपको डेली की अपडेट मिलती रहेगी। अल्लाह हाफिज़ दोस्तों।